वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग। तो आज के इस ब्लॉग में मैं आपको कहीं जगह नहीं दिखाऊंगा, पर ऐसी कुछ समय निपटाने के लिए अपने न्यू बाइक के साथ आज हम निकले हैं। तो देख सकते हैं हमारे गांव के ये बिशरामपुर जाने वाला रास्ता बहुत ही अच्छा अभी बन चुका है। अभी कभी बिशरामपुर आए तो ये रास्ता से ज़रूर है, आपको बहुत ही अच्छा, कहीं भी गड्ढा कुछ नहीं दिखेगा। तो आपको हमारा वीडियो कैसा लग रहा है कमेंट करके ज़रूर बताएं और शेयर और करते रहें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो आपसे एक निवेदन है, तो और ज़्यादा शेयर करें जिससे हमारा चैनल और ग्रो हो, आपको और नए नए वीडियो आपको मिलते रहेंगे। तो अभी कुछ कैमरा ये सब की बहुत ज़्यादा दिक्कत है, जिसकी वजह से मैं आपको वीडियो नहीं दे पा रहा हूँ। तो हमारा कैमरा ये सब मिल जाए उसके बाद आपका डेली ब्लॉग बने रहेगा। तो हमारा वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके बताइए। तो आपको नेक्स्ट वीडियो पे मिलते हैं।